सुधा का नया सवेरा में आप सभी का स्वागत है अभी देवी माँ के नवरात्रे हैं और नवरात्रों में बहुत जन जो हैं वो व्रत करते हैं और व्रत करते हैं तो वो फलिहारी भोजन करते हैं तो इन नवरात्रों में मैं आपके साथ काफ़ी सारी फलिहारी रेसिपीज शेयर करूँगी तो शुरुआत करेंगे एक चटपटी रेसिपी से और वो रेसिपी है सेब टमाटर की सब्जी तो उस सब्जी के लिए हम बनाएंगे फलहारी सेब तो आप इस रेसिपी को ज़रा ध्यान से देखिएगा और उसके लिए हम जो सेव बनाएंगे वो बनाएंगे सिंघाड़े के आटे और फलाहारी कुट्टू के आटे से इसके लिए हम लेंगे 100 ग्राम कुट्टू का आटा इसको मेजर करके लेते हैं 100 ग्राम कुट्टू का आटा लेंगे और 100 ग्राम ही सिंघाड़े का आटा लेंगे और 100 ग्राम ही हमने सिंघाड़े का आटा लिया। ये आटे बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं तो हम लेंगे कुट्टू का आटा 100 ग्राम वो एक बाउल में डाल देंगे सिंघाड़े का आटा भी मैंने साथ में डाल दिया है मैंने अदरक और हरी मिर्ची को मिक्सी में पीस लिया था वो भी इसमें एक टेबलस्पून डाल देंगे मिर्च आप अपने हिसाब से कम और ज्यादा कर सकते हैं अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे मोइन के लिए इसमें हम तीन से चार टेबलस्पून ऑयल डालेंगे ऑयल डालने से जो है वो खस्ता बनेंगे हमारे जो गुचिया हैं इसमें एक टीस्पून अजवाइन डालेंगे अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे पानी एक साथ ज्यादा नहीं डालना है क्योंकि तो गोल पतला हो जाएगा तो हमारे सेव बनाने में मुश्किल होगी हमारा बैटर जो है वो कुछ इस तरह का होना चाहिए बहुत ज्यादा टाइट भी नहीं और बहुत ज्यादा फ्लोई भी नहीं तो ये मेरे पास भुजिया बनाने का मोल्ड है और इसमें अलग अलग तरह की जाली होती है तो भुजिया बनाने के लिए ये दो है इसमें बारीक बनेंगे इसमें मोटे बनेंगे तो हम सेव टमाटर की सब्जी के लिए ये मोटी वाली जाली का इस्तेमाल करेंगे तो ये ऐसे मोल्ड होता है और इसमें हमें जो जाली लगानी वो इस तरह से इसके अंदर हम फिट कर देते हैं। और हमारा बैटर जो है वो चिपके नहीं इसके लिए हम इस मोल्ड को थोड़ा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे इस तरह से ग्रीस करने से ये जो बैटर है वो आसानी से इसमें से निकल जाएगा चिपकेगा नहीं अब बैटर को हम इसके अंदर भर देंगे और ये ना बहुत आसानी से बन जाएंगे अपने को लगता है कि ये बहुत मुश्किल काम है पर ऐसा है नहीं और ये इतने से बेटर में आप देखिएगा का, काफी सारे जो सेव बनकर तैयार हो जाएंगे अब जो ये ढक्कन है इसे हम ऐसे बंद कर देंगे ये इस तरह से इसमें चूड़ी रहती है पूरा बंद हो जाएगा पूरा टाइट हो जाएगा सेब बनाने के लिए मैंने तेल को कढ़ाई में डाल दिया है मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है आप कोई भी तेल जो व्रत में खाते हैं वो ले सकते हैं या घी ले सकते हैं हम चेक कर लेते हैं कि तेल हमारा गरम हो गया है कि नहीं हो गया है तेल गरम अभी इसे हमें तुरंत नहीं हिलाना है थोड़ी देर बाद हिलाएंगे। इन्हें इन्हें हम पलट देंगे। हमें बहुत तेज आंच पे नहीं बनाना है, आंच को जो है वो मीडियम हॉट रखना है हमें इन्हें हल्का ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है ये हमारा रेडी हो गया है और इसे अब हम जाली में निकाल लेंगे सेब डालते समय हमें आंच को एकदम धीरे करके रखना है और उसके बाद जब सेव डाल देंगे उसके बाद जो है आंच को थोड़ा तेज कर लेना है तो ये हमारे सारे जो हैं वो भुचिया बनकर तैयार हो गए हैं अभी हम इनको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे तो ये सेव तो हमारे बनकर तैयार हो गए हैं और अब हम बनाएंगे इनकी सब्जी और वही टमाटर अदरक हरी मिर्च डाल के बहुत ही टेस्टी सी सब्जी तो इसके लिए हम एक ड्राई मसाला रेडी कर लेते हैं और देखते हैं उसमें क्या क्या डालेंगे तो इसमें हम डालेंगे एक टी स्पून मोटी सौंफ एक टी स्पून जीरा एक टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा सूखा धनिया डाल देंगे और इन्हें हल्का सा रोस्ट करेंगे लाल मिर्च को तोड़कर डालेंगे और उसको भी हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे बहुत लोग जो हैं वो लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करते हैं व्रत के समय में तो वो लाल मिर्च को स्टिप कर सकते हैं हमें इसे ना एकदम हल्का सा है। भुनना है बहुत ज्यादा नहीं भूनना है हमें इसे और अब इस जो मसाले को हम लोग मिक्सी के जार में डालेंगे और इसे दरदरा सा पीस लेंगे लेकिन हाँ पहले इसे ठंडा होने देना है ये हमारा मसाला जो है वो ऐसा दरदरा होना चाहिए इससे सब्जी में टेस्ट बहुत अच्छा आएगा बहुत फाइन पाउडर नहीं बनाना है इसका तो सेव हमारे तैयार हो गए हैं और अब हम इसकी सब्जी बना लें कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है और अब इसमें हम दो टेबल स्पून के करीब तेल डालेंगे जब तेल गर्म हो जाएगा तब इसमें हम एक टीस्पून पिसी पीसी हुई अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट डालेंगे और उसके बाद जो टमाटर मैंने पीस कर रखे हुए थे वो टमाटर को डालेंगे तो दो टमाटर को तो मैंने पीस के इसमें डाला है और एक टमाटर को मैंने बारीक बारीक काट लिया है उसको भी इसमें डालेंगे अदरक हरी मिर्ची हमने डाल दी थी पहले ही उस समय तो तेल बहुत गर्म हो गया था तो एक अचानक से बहुत तेज आवाज आई टमाटर को हम थोड़ा ढक देंगे ताकि वो पक जाए टमाटर कच्चे नहीं रहने चाहिए अब हम लोग देख लेते हैं कि हमारे ये जो खुजिया है जो सेव हैं वो कैसे बने हैं ये एकदम क्रिस्प बने हैं मैं आपको इनकी आवाज सुनाती हूँ देखिए अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारे टमाटर पक गए हैं कि नहीं हाँ ये टमाटर भी पूरे पक गए हैं टमाटरों ने भी जो है वो तेल छोड़ दिया है ये पत्थर एकदम तैयार हो गए हैं अब हमने जो ये मसाला तैयार किया था वो मसाला हम डालेंगे सब्जी के हिसाब से नमक डालेंगे लेकिन ये ध्यान रखना है कि सेव में भी नमक है अब इन सब मसालों को हम अच्छे से मिला लेंगे ये हमारा मसाला एकदम बनकर तैयार हो गया है तो जो मैंने टमाटरों को पीस के डाला वो तो ठीक है लेकिन जो मैंने काट के डाला है उससे इस सब्जी में एक बहुत अच्छा बाइट सा आएगा अब इसमें हम पानी डाल देंगे पानी हमें थोड़ा ज्यादा ही डालना है क्योंकि सेव जो है वो बाद में पानी पी लेंगे अब हम इस पानी को उबलने देंगे अब इस उबले हुए पानी में हम तैयार सेब को डालेंगे तो बस ये हमारी सब्जी जो है वो बनकर तैयार हो गई तो ये हमारे जो सेव है वो हमने 200 ग्राम आटा लिया था उससे काफ़ी सारे सेव बनकर तैयार हो गए हैं तो आप उन्हें नमकीन के जैसे भी खा सकते हैं और जितने सेव हमने तैयार किए हैं उसकी अगर पूरे की सब्जी बनाएंगे तो 10 से 12 जन के लिए वो सब्जी काफ़ी होगी। प्याज सब्जी में हम ऊपर से हरा धनिया की गार्निशिंग करेंगे हरा धनिया आप थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा इससे इसका सब्जी का टेस्ट और भी अच्छा आएगा तो मैं अब इस सब्जी को टेस्ट करके बताती हूँ कि ये बनी कैसी है तो ये सब्जी खाने में बहुत स्वाद बनी है। टमाटर का खट्टापन और हमने जो जीरा, धनिया और लाल मिर्च जिनको हल्का रोस्ट करके तो उसका मसाला सा बनाया था उसकी एक अलग सी सौंधी सी खुशबू आ रही है तो आप एक बार इस रेसिपी जरूर करिए और अगर आपको मेरी रेस्ट